अस्सलाम वालेकुम। आज मैं फिर नई वीडियो के साथ आ गया हूँ। काफ़ी टाइम लग गया वीडियो वगैरह शूट करने में और दोबारा और अपलोड करने में। तो चलें, आज मैं नए आपके साथ आ गया हूँ। मेरा नाम महाद है, मेरे चैनल का नाम आज स्टूडियो है। प्लीज़ सब्सक्राइब कर दिया करें ताकि क्या आपके वीडियो बनाने में ज़रा मुझे और जल्दी हो, ताकि मैं आप लोग देखने वाले हैं। चलें, आज नात ख़वानी के हिसाब से आया हूँ। ये हमने माइक लगाया इंस्टेड ऑफ द माइक। ये है लाइन 1 के अंदर ही देख लें आप। लाइन 1 एक तो ये हो गई अपनी कंडेंसर माइक वाली हो गई, और ये लाइन 1 आ गई। ये इंसर्ट दूसरे होते हैं जिसमें कीबोर्ड इंस्ट्रूमेंट्स जो होते हैं, कीबोर्ड हो गए, गिटार हो गए, तबले हो गए, ये इसके ऊपर लगते हैं सारे। 8 चैनल ऑफ मिक्सर है ये हमारा गेन की आ गई वॉल्यूम। ये इसलिए बटन देते हैं कि जैसे कोई लाउड पढ़ने वाला होता है या कोई लाउड बोलने वाला होता है या कुछ उसकी मतलब चीखें होती हैं जो स्पीकर में आपको लगती हैं कि नहीं यार ये तो बहुत ज़्यादा चीख रहा है यार, ये दूसरों को दबा रहा है, तो उसके माइक के ऊपर अगर ये दबा देंगे तो वो वहाँ बैठ के जितना भी चीखता रहे, मिक्सर पे एक्यूरेट उसकी लेवल आएगी। अच्छा, और एक ये इसलिए भी होता है कि मतलब अगर गेन आपका अगर इतने पे जाने के बाद वो पिंग पिंग करके आवाज़ें आने लगती है ना, तो उसको ख़त्म करने के लिए इसको हमने जैसे बटन ऑफ है ये, अभी ऑन करके हम इसको फुल खोल देंगे तो वो आवाज़ें भी गायब हो जाएंगी और हमारे माइक की जो कैपेसिटी है वो भी आराम से पकड़ लेगा। अभी हम इतना रखते हैं, इसको ऑन ऑफ कर देते हैं। ये हमारा हाई क्यू आ गया। ये मतलब ट्रेबल की जो तेज़ होती है ना, मतलब हमारी जो आवाज़ ट्रेबल कह लें, जो इको इको होता है उसको तेज़ करने के लिए। ठीक है, ये हाई लो आ गई, थोड़ी सी उसकी आवाज़ के अंदर मिड सी तेज़ी लाने के लिए। ये मिड लो आ गई, ये भी उसी तरह का ही काम है। अगर इसको हम खोल देंगे तो जो बैठी हुई आवाज़ होती है थोड़ी सी, जो मतलब बैक को ले लें आप थोड़ा सा, तो जैसे किसी की आवाज़ या गाने में देख लें या किसी म्यूज़िक में देख लें, कोई आपको एक लगता है ना कि सुनते सुनते यार मज़ा नहीं आ रहा यार, किसी चीज़ में आवाज़ में कुछ नया चेंजिंग हो, कुछ तेज़ हो इसके अंदर, तो उसके अंदर आप ज़रा सा खोल देंगे इसे तो आपको खुद अंदाज़ा होगा कि ये कुछ चेंज हुआ है। ये बेस का होता है टोटल, हमारी मोटी आवाज़, पतली आवाज़, तो इसका ये काम होता है। अच्छा, इसकी सेटिंग ये होती है कि हमने तो ये गेन जो है माइक के हिसाब से सेट कर लिया जितना हमारा माइक दे रहा है, लेकिन इसको हमने इतना रखना होता है। आई थिंक ये आप ये पॉइंट देख लें 1 पॉइंट पे, इसको हमने 1 पॉइंट पीछे रखना होता है, इसको भी इसी तरह 1 पॉइंट पीछे रखना होता है। ठीक है, और इसको हमने मिड एंड सेंटर रखना होता है, दिस पॉइंट। ठीक है, ये मिड ऑफ सेंटर आ गया रिवर्स में। ये ऑक्स से अगर हम ऑक्स लगाते हैं, मतलब एक्स्ट्रा एम्पलीफायर के ऊपर कोई अलग से इक्वलाइज़र लगाते हैं इन पिनों के ज़रिए। ये आ गई अपनी आई थिंक ये वाली है ऑक्सरी, और रिटर्न में अगर हम कुछ लगाते हैं तो ये ऑक्स बटन हमारा जब काम आएगी वॉल्यूम। ये हमारा FX1 आ गया, इसको हम मिडल बीच में रखेंगे, इसको भी मिडल बीच में रखेंगे हम। ठीक है, ये भी बीच में आ गया और ये भी बीच में आ गया, थोड़ा सा ज़्यादा हो गया ये, लाइक दिस। ये हो गया, ये भी सही हो गया। अच्छा, इसका कलर थोड़ा सा शायद मट्टी आ गई है। और ये वो हो गई पैन, मतलब लेफ़्ट राइट कौन से स्पीकर में देनी है कौन से स्पीकर में नहीं देनी, भाई दोनों में दे दी है। ये म्यूट का बटन आ गया, यह साइन है इसके अंदर। अगर हम इसको ऑन ऑफ कर देंगे तो ये मेन वॉल्यूम्स तक नहीं पहुँचाएगा, बहुत हल्की, अगर बहुत पहुँचाएगा तो बहुत हल्की पहुँचाएगा। इसको हमें ऑन करना होता है। ये ग्रुप में इनको भी ऑन करना होता है ताकि ये वाली जो वॉल्यूम है ग्रुप वाली, ये भी हमारे साथ, जैसे कोई जैसे एक एग्जांपल ले लें आपके, कोई जैसे कोई शेर आया जिसको ऊंचा एकदम बढ़ाना है, तो हम वॉल्यूम को तो नहीं छेड़ सकते, इनको एकदम इतने सारों को तो एकदम, जैसे ये भी खुला हुआ है, ये भी खुला हुआ है, और ये सारे चैनल जो अपने अपनी जगहों पे हैं। और हमें एक मतलब अब किसका पता नहीं है, भूल जाते हैं कि भाई ये वाले माइक का है, जो पढ़ने वाले हैं ये वाला माइक चल रहा है उनके पास, तो हमारे पास ये ऑप्शन होता है एक्स्ट्रा इसके अंदर दिया हुआ है कि अगर आप कोई लहजा उनका ऊंचा हो गया एकदम पढ़ते पढ़ते, तो हम एकदम हमें तेज़ करनी है तो हम इसको फुल कर देंगे ताकि ये कि वो अपने एक बना दें, फिर इसको हम नीचे ले आएंगे। ये ग्रुप के अंदर इसके अंदर दिया है। और वैसे भी इसके अंदर ग्रुप करने के लिए भी यहाँ पे इनपुट्स दिए हुए कि आप यहाँ से भी ग्रुप के अंदर इनपुट्स कर सकते हैं। ये लिखा है ना ग्रुप 1 ग्रुप 2, इसमें भी आप लीडे लगा के आप इसको कर सकते हैं ग्रुप्स, उसकी भी वॉल्यूम की दी हुई है। ये हमारा चैनल आ गया 2 पे हमने माइक लगाया हुआ है क्योंकि
2 में आपको आ गया, या साइन हो गया, ग्रुप भी कर दिया। ये हमारा सोलो का बटन आ गया। यहाँ बिलिंग आती रहेगी। ये देखें ना, रेड कलर की बिलिंग आ रही है। ठीक है, सोलो हमें हटा दिया। हमने वॉल्यूम खोली अपनी, ये बहुत ज़्यादा हो गई, कम कर लेते हैं, 30 पे रख लेते हैं। हमने ये मेन वॉल्यूम है, इनको हम 30 पे कर लेते हैं दोनों को। ठीक है जी। अच्छा, आज लगाया मैंने इसके ऊपर, एक लगाया मैंने रिवर्ब एंड डिले का, और दूसरा लगाया मैंने प्रोग्राम हॉल का, नहीं उसका अपना डिले। ये भी मैंने डिले 1 लगाया है, डिले 2 लगाया है। ठीक है, डिले 2 लगाया और रिवर्ब और डिले लगाया दूसरे वाले में। ठीक है जी। इसकी हमने खोल ली डिले की वॉल्यूम, और ये डिले रिवर्ब की वॉल्यूम खोल ली हमने। दोनों को यू पे रखना होता है, फिर आपको आगे पीछे करना हो तो आप कर सकते हैं। हेलो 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 हेलो। देखा, नहीं आ रही ना बस। अब ये हमने बटन दबाया, अब इसको फुल कर देंगे। हेलो हेलो चेक, पकड़ ली ना, देखें, हेलो चेक। कभी कभार होता है, लेकिन ये वॉल्यूम जैसे ये नहीं खुली हुई, इसको आप खोलेंगे तो एक और रेड आएगी बस। हेलो चेक, हेलो चेक, हेलो हेलो चेक। काबे की रौनक, काबे का मंजर, अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। देखूं तुझे तो जाऊं बराबर, अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। देखूं तुझे तो जाऊं बराबर, अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। देखा आपने, सब चीज़ें बराबर थी, एक्यूरेट। और इसमें तो और भी मतलब हैं, स्पेस फंक्शंस हैं। इसको आप सेट कर सकते हैं यहाँ से। एफएक्स लगाया आपने, कितना डायमीटर आपको रखना है और कितना आपको सेट करना है। जैसे ये डायमीटर है, इसमें देखें स्क्रीन में आएगा, ये मैंने 5 पे रखा है, 4 पे रखा है, डायमीटर है। अच्छा जी, अब ये अपना हिसाब से एफएक्स सेंड कितना आपको रखना है, यू पे रखना है या थोड़ा खोल के रखना है, ये अपने हिसाब से। अच्छा, इसके अंदर ये प्रोग्राम 1 के अंदर ये है अपना, ये चेंज होते रहते हैं इस तरह। ये दूसरा प्रोग्राम 2 है। ये हेडफोन ये है, हेडफोन लगाया हुआ है आपने तो उसमें। अच्छा, ये टेप यूएसबी वगैरह ब्लूटूथ आप लगाते हैं तो ये बेस का आ जाएगा, ये ट्रिपल का आ जाएगा। तो आज का मुझे यही था। मैंने चलें, नात ख़वानी हो रही है हर घर में, हर जगह, तो हिसाब से मैं ज़रा आपको बता दूं, गाइड कर दूं कि ये सेटिंग रखनी पड़ती है, और हिसाब से इसके ऊपर चलता है। आपको मैंने सुना के भी दिखा दी। चलें जी, इस वीडियो को एंड करते हैं। आप मेरे चैनल सब्सक्राइब कर दिएगा। ठीक है जी, अगले वीडियो में मिलते हैं इंशाल्लाह। ओके जी, अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।